अरे कहाँ हो गया भैया जी। और वो देखो गाड़ी का कलर देखो यार, मिनी कूपर का कितना ज़बरदस्त लग रहा है। कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती है ना जिनका कलर भाई एक नंबर निकालती है कंपनियाँ, मज़ा आ जाता है। उसके साथ में जेसीबी खड़ी है, बच्ची सी लग रही है खड़ी हुई। चलो अपनी हो गई ग्रीन। अब थोड़ा बूमबेरी को भी टेस्ट कर लें। परफॉर्मेंस है बूमबेरी की यार, मज़ा आ जाता है। 10R अपनी जगह है, 800 अपनी जगह है, 900 अपनी जगह है भाई साहब।